नमस्कार दर्शकों, मैं डॉक्टर राजीव भाटिया, डायरेक्टर श्रीमन हॉस्पिटल और कंसल्टेंट नेफ्रोलॉजिस्ट आपका स्वागत करता हूं। ये श्रीमन हॉस्पिटल की एक छोटा सा प्रयास है कि सोसाइटी में लोगों को हेल्दी रखा जा सके। जैसे हम सब जानते हैं, प्रिवेंशन इज़ ऑलवेज बेटर देन डिसीज़, और ये हमारा प्रयास है कि हम आपको जागरूक करके रखें, आपको बता के रखें कि आप किस तरीके से अपनी सेहत को संभाल के रख सकते हैं, जिससे आपको बीमारियां ना हों और आपको हॉस्पिटल आने की भी ज़रूरत ना पड़े। इस प्रयास में हमारे हॉस्पिटल के सारे डॉक्टर आपको अपनी अपनी फील्ड से जानकारियां देंगे, जिससे कि आप एक हेल्दी और सफल जीवन को बिता सकें। श्रीमन हॉस्पिटल एक ऐसा टर्शरी हॉस्पिटल इस रीजन में है जिसके अंदर में सारी बीमारियों की ऑलमोस्ट सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, और हमारा प्रयास है कि हम आपको ये सारी फैसिलिटीज़ जो कि विश्व में किसी भी गुणवत्ता में के बराबर हो, हम आपको सारी फैसिलिटीज़ जो हैं मुहैया करा रहे हैं। पर हमारा प्रयास है कि आप बिल्कुल एक स्वस्थ जीवन को व्यतीत कर सकें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। हमने अभी कुछ समय पहले बात की एलर्जीज़ के बारे में। अब हम दोबारा से बात करने वाले हैं स्नोरिंग की प्रॉब्लम के बारे में या फिर खराटों के बारे में। स्नोरिंग जो है एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है हमारे देश में। बहुत सारे लोगों को खराटों की प्रॉब्लम रहती है। आमतौर पर ये प्रॉब्लम जो है वो हमें नहीं होती है, वो हमारे परिवार वाले हमें बताते हैं कि आप बहुत स्नोरिंग करते हैं, आप बहुत सारे खराटे मारते हैं। तो क्या ये स्नोरिंग एक बड़ी प्रॉब्लम है? क्या इस स्नोरिंग का इलाज हमें करना चाहिए? इन चीज़ों के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। पहली बात तो ये है कि स्नोरिंग होता क्या है, या खराटे आना होता क्या है और ये क्यों आते हैं। खराटे एक आवाज़ है जो पैदा होती है जब हम सो रहे होते हैं। होता क्या है कि जब हम सो रहे होते हैं तो हमारे नाक, कान, गले, जहाँ से हमारा सांस जो है वो अंदर हमारे फेफड़ों तक जा रहा है, वो रास्ता जो है वो छोटा हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारे शरीर में खराटे उत्पन्न होने की संभावना बढ़ जाती है। अब कुछ लोग होते हैं जिनका जो सांस लेने का रास्ता है वो पहले से ही छोटा होता है, तो उस वजह से जो है जब वो रात को सोते हैं, वो रास्ता और ज़्यादा छोटा होने की वजह से खराटे आने की संभावना जो है वो बढ़ जाती है। खराटे आने पर और भी क्या दिक्कतें हो सकती हैं शरीर में? खराटों के साथ साथ और भी बहुत सारी दिक्कतें जो हैं वो देखी गई हैं, जो कि स्नोरिंग के साथ एसोसिएटेड है। जैसे कि हृदय रोग, बीपी का रोग, शुगर का रोग, ये सारी चीज़ें जो हैं देखी गई हैं कि खराटों के साथ जो है वो हो जाती हैं। जिन लोगों में स्नोरिंग ज़्यादा होती है उनमें हाइपरटेंशन, डायबिटीज़ जैसी बीमारियां और कार्डियक प्रॉब्लम्स होने की संभावना जो है वो बढ़ जाती है। सवाल अगला ये होता है कि ये जो खराटे हैं या स्नोरिंग है, ये हार्ट से कैसे जुड़े हुए हैं? तो होता क्या है कि जब हम खराटे लेते हैं तो हमारे शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा जो है वो कम हो जाती है। इस ऑक्सीजन की मात्रा को कम होने की वजह से एक कंडीशन पैदा हो सकती है जिसको कहते हैं पल्मोनरी हाइपरटेंशन। अब पल्मोनरी हाइपरटेंशन के साथ साथ जो है हमारे शरीर में बीपी बढ़ना शुरू हो जाता है और कार्डियक प्रॉब्लम्स होने की कंडीशंस भी बढ़ जाती हैं। बहुत सारी स्टडीज़ हमें ये बताते हैं कि जिन लोगों के खराटों को कंट्रोल कर लिया गया, उनमें हम बीपी की दवाइयों को छुड़वा भी पाए हैं। बहुत सारी स्टडीज़ ये भी बताती हैं कि जो स्नोरिंग है वो मेटाबॉलिक सिंड्रोम करके एक बीमारी है जिसमें डायबिटीज़ भी आती है, उसके साथ भी एसोसिएटेड है। तो बहुत सारे लोग जिनकी स्नोरिंग को कंट्रोल किया गया है उनमें मेटाबॉलिक सिंड्रोम को भी कंट्रोल कर पाया गया है। तो इस तरह हम देखते हैं कि जो स्नोरिंग अपने आप में जानलेवा नहीं है, पर स्नोरिंग की वजह से बहुत सारी जानलेवा बीमारियां जो है वो हो सकती हैं। तो क्या हमें इसका इलाज करना चाहिए? बिल्कुल हमें इसका इलाज करना चाहिए, क्योंकि अगर हम इसका इलाज नहीं करेंगे तो हमारे शरीर में जो भी ये सारी दिक्कतें हैं होने की संभावना बढ़ती रहेगी। तो इसका इलाज कैसे होता है? खराटों का इलाज जो है वो कैसे किया जा सकता है और क्या लक्षण होते हैं हमें कि हमें इसका इलाज कराना चाहिए? एक चीज़ तो ये है कि खराटे जो हैं हमें बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, हमें हमारे परिवार वाले बताते हैं कि आप रात को बहुत खराटे मारते हैं। दूसरी चीज़ क्या होती है कि जो लोग खराटे मारने की दिक्कत होती है, जब वो सुबह उठते हैं तो उन्हें उठकर ताज़ा फ्रेश जो है वो फील नहीं होता है। हमें ऐसा लगता है कि हम थके थके से हैं। दिन में बैठे बैठे हमें नींद आना, टीवी देख रहे हैं, किताब पढ़ रहे हैं या कहीं सफ़र पर जा रहे हैं तो हम आँखों की झपकी लगना, ये सब जो है ये चीज़ें बताती हैं कि हमें जो है खराटों की प्रॉब्लम है और ये हमारे शरीर को गलत तरीके से इफ़ेक्ट कर रही है। तो इन कंडीशंस में हमें इलाज कराना चाहिए। तो उसमें जो है इलाज में क्या होता है, पहले हमें टेस्ट करने पड़ते हैं देखने के लिए कि ये खराटों की जो दिक्कत है वो कितनी ज़्यादा हमारी शरीर को अफेक्ट कर रही है।
तो उसके लिए जो है एक टेस्ट किया जाता है जिसको बोलते हैं पॉलीसोमनोग्राफी टेस्ट। इस टेस्ट में क्या किया जाता है कि मरीज़ को कुछ देर के लिए जो है, जब वो सो रहा है रात को, तो उसके शरीर पर ईसीजी जैसी जो लीड्स हैं वो लगा दी जाती हैं और रिकॉर्डिंग की जाती है। ये रिकॉर्डिंग हमें बताती है कि नींद आने के वक्त या व्यक्ति जब सो रहा था उस वक्त जो है कितनी बार उसकी रात को सांस रुकी, कितनी बार जो है उसके हृदय की धड़कन बढ़ी, कितनी बार उसके बीपी की जो प्रॉब्लम है वो हुई, कितनी बार उसकी जो है आँख खुली। ये सारी दिक्कतें जो हैं वो उस टेस्ट में हमें पता चल जाती हैं। उस टेस्ट का रिजल्ट जो है वो इस तरह से आता है कि आपको दिक्कत जो है वो कम है, ज़्यादा है या बहुत ज़्यादा है। जिन लोगों में बहुत ज़्यादा दिक्कत पाई जाती है उन कंडीशंस में जो है हम एक टेस्ट कर सकते हैं और जिसको बोलते हैं स्लीप एंडोस्कोपी। इस एंडोस्कोपी में क्या किया जाता है कि मरीज़ को कुछ दवाइयों के माध्यम से सुलाया जाता है और एंडोस्कोपी करके देखा जाता है। ये एंडोस्कोपी हमें बताती है कि जो रुकावट है सांस के रास्ते में वो किस लेवल पर है। क्या वो नाक के लेवल पर रुकावट है, क्या वो गले के लेवल पर रुकावट है, या वो अंदर कहीं और रुकावट है। अगर हमें ये पता चल जाता है कि किस लेवल पर रुकावट है तो हम उसके प्रति उस हिसाब से उसका इलाज जो है वो कर सकते हैं। अब इसका इलाज क्या है? क्या खराटों का इलाज हो सकता है? खराटों का इलाज हो सकता है। खराटों के इलाज के लिए जो पहली चीज़ हम मरीज़ों को आमतौर पर बताते हैं वो एक मशीन होती है जिसको बोलते हैं CPAP मशीन। CPAP क्या होता है? CPAP इज़ कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, यानी कि ये एक मास्क होता है जो कि रात को सोते वक्त मरीज़ को लगाना होता है। ये मास्क जो है नाक और मुंह के ऊपर लगाया जाता है। इस मास्क के माध्यम से कुछ हवा जो है वो हर वक्त जो है हमारे मुंह में जो है या नाक के अंदर से एक स्प्लिंट का काम करती है, एक रास्ते का काम करती है, जिसकी वजह से जो हमारा रास्ता अंदर है वो छोटा नहीं होता है। सोते वक्त सांस का रास्ता छोटा नहीं होता। तो ये CPAP की मशीन हमें जो है पर हर वक्त लगानी पड़ती है जब भी हमें सोना हो। इस CPAP के माध्यम से हम खराटों को रोक सकते हैं। पर बहुत बार देखा गया कि मरीज़ जो हैं वो कंफर्टेबल नहीं होते हैं रात को एक मास्क लगाकर सोने के लिए। तो उस कंडीशन में अगर हम CPAP मशीन नहीं लगा रहे हैं या हमें दिक्कत हो रही है CPAP मशीन लगाने पर, तो हम स्नोरिंग के लिए सर्जरी भी कर सकते हैं। मरीज़ों का सवाल अगला ये होता है कि डॉक्टर साहब खराटे ही तो आते हैं, इसके लिए हमें सर्जरी करने की क्या ज़रूरत है। पर हमें ये देखना पड़ेगा कि खराटों की वजह से हमें BP भी हो रहा है, खराटों की वजह से हमें हृदय रोग भी हो रहा है, खराटों की वजह से हमें डायबिटीज़ भी हो रही है। इस वजह से जो है उसकी सर्जरी भी करवाई जा सकती है। उस सर्जरी में जो है जहाँ जहाँ भी रुकावट हो रही है, अगर नाक के रास्ते पर रुकावट है, अगर टॉन्सिल्स की वजह से रुकावट है, या अंदर जो गले में कहीं और रुकावट है, उस रुकावट को दूर किया जाता है और मरीज़ जो है वो अच्छे से रात को सांस ले सकता है, जिससे कि खराटों की दिक्कत को ठीक किया जा सकता है। तो ये अलग अलग तरीके हैं जिनसे खराटों का इलाज किया जा सकता है। अगर आपको खराटों की प्रॉब्लम है तो आपको अपने ENT सर्जन से ज़रूर मिलना चाहिए ताकि आपको आगे जाकर कोई उसकी वजह से और दिक्कत ना हो। अगर आप जालंधर के आसपास हैं तो आप श्रीमन हॉस्पिटल में भी आ सकते हैं, जहाँ पर हम स्नोरिंग का इलाज जो है वो कर रहे हैं। ऐसा देखा गया है दोस्तों कि जो स्नोरिंग है वो जिन लोगों में वज़न ज़्यादा होता है उन लोगों में स्नोरिंग की प्रॉब्लम जो है वो ज़्यादा होती है। ओबेसिटी के साथ स्नोरिंग को जोड़कर देखा जाता है। तो इसलिए अगर हमें स्नोरिंग से बचना है तो हमें रेगुलर अपनी लाइफस्टाइल को हेल्दी रखना ज़रूरी है। उसी के साथ साथ रेगुलरली एक्सरसाइज करना भी ज़रूरी है तथा अपने वज़न को कंट्रोल में रखना ज़रूरी है, जिससे कि हम जो है स्नोरिंग से बच सकते हैं। दोस्तों टीवी में बहुत सारी एड्स आती हैं जिसमें दिखाया जाता है कि नाक के ऊपर कुछ लगा लीजिए, उससे जो है स्नोरिंग ठीक हो जाएगी, या फिर बहुत सारी ऐसी अप्लायंसेस मार्केट में आ गई हैं जो कि बताती हैं कि कहा जाता है कि उनसे स्नोरिंग ठीक हो जाएगी। परंतु इन सब चीज़ों का कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है। जो भी मेडिकल साइंस में आजकल हम आपको डॉक्टर जो भी इलाज की सलाह देगा वो साइंटिफिक प्रूफ के ऊपर बेस्ड होता है। इन चीज़ों का कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है तथा देखा गया कि जिन मरीज़ों में जो लोग ये इनको यूज़ करते हैं उनको इसका कोई बहुत ज़्यादा लाभ जो है नहीं होता है। इसलिए आप इन सब चीज़ों से बचें। अपना लाइफस्टाइल को मॉडिफाई कीजिए, अपनी हेल्दी लिविंग रखिए, अपनी वेट को कंट्रोल कीजिए तथा अगर फिर भी खराटों को जो है आप नहीं ठीक कर पाते हैं तो अपने ENT सर्जन से मिलिए, वही आपको आगे अच्छे से सलाह दे पाएंगे कि खराटों को कैसे ठीक किया जा सकता है।